IFB के दो मॉडल है, एक है ब्लैक कलर का, एक है व्हाइट कलर का। सील पैक स्टॉक है, बहुत अच्छे रेट्स में देने वाले हैं। रेगुलर प्राइस है 6,500 रुपए। अगर वीडियो को शेयर करके आते तो इससे कम मिलेगा। वो प्राइस जानने के लिए आपको क्या करना है, डिस्काउंट बाजार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है, डिस्काउंट बाजार को फॉलो करना है। उसके अलावा आपको कन्वेक्शन भी मिल जाएगा। कंडीशन आप एक बार चेक कर सकते हैं, चाहे ओपन बॉक्स चाहे वो सील पैक, कंडीशन आपको बिल्कुल फ्रेश जैसी मिलने वाली है। ओपन बॉक्स होगा तो अमेजोन के प्राइस से फ्लैट 20% का डिस्काउंट है। सील पैक है तो फ्लैट रेट है, लेकिन कमेंट बॉक्स में डिस्काउंट बाजार लिख कर आओगे तो 6,500 रुपए से कम मिलने वाला है। प्राइस जानने के लिए नीचे कमेंट बॉक्स जल्दी से जल्दी लिखिए।